गाइस यार आज की जो वीडियो वो होने वाली है इस कमाल की थर्माकोल से बनी हुई एरोप्लेन पर। गाइस यार मैं इस एरोप्लेन को जब नॉर्मली फेंकता हूँ ये ज़्यादा दूर नहीं जाती है और गिर जाती है, लेकिन गाइस यार मेरे पास एक आइडिया जिसकी मदद से हम इसे काफ़ी दूर भेज सकते हैं या फिर काफ़ी ऊपर से नीचे गिरा सकते हैं। तो गाइस यार मैं इसे लगाने वाला हूँ ड्रोन के नीचे और ड्रोन को ऊपर हाइट में ले जाकर हम उसे नीचे गिराने वाले हैं और फिर देखने वाले हैं कि भाई ये काफ़ी दूर तक जा पाती है या फिर नहीं, कैसे उड़ती है। जो कुछ भी होगा काफ़ी कमाल का होने वाला है, इसलिए पहले से ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं कि हमने जो हमारी एरोप्लेन है उसे रस्सी से बांध दिया और इसके नीचे झिलमिल लगा दी। झिलमिल में आग लगाएंगे, रस्सी जल जाएगी और हमारी एरोप्लेन नीचे आके गिर जाएगी। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा ड्रोन है जो इसे 1000 फीट की ऊंचाई तक लेके जाने वाला है। तो गाइस चलो फटाफट से शुरू करते हैं। It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. तो यार आप लोगों ने देखा किस तरीके से हमारी जो एरोप्लेन थी भाई आसमान से नीचे की तरफ आई। मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आपके दिमाग में कोई आइडिया है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।